देखो सभी एनिमल कैसे फुटबॉल खेल रहे हैं। घोड़े ने देखो कैसी किक मारी। भागो भागो। अरे देखो सभी जानवर तो खेत में पहुंच गए हैं। अरे देखो खेत में तो गोभी, मिर्च, कलिंदर और नींबू लगे हुए हैं। वो देखो बिही लगी है। गाजर, मूली और अंगूर, टमाटर, ऑरेंज भी लगे हैं। देखो तोता भी आ गया। हाथी क्या खा रहा है? कलिंदर। पेंगुइन गोभी खा रहा है। पिकाचू भी कलिंदर खा रहा है। मिट्ठू बड़े मजे से भी खा रहा है। घोड़ा गाजर खा रहा है।
भालू को तो अंगूर मिल गए भाई। मिट्ठू ने आधी भी खत्म कर दी। भालू ने भी आधा अंगूर खत्म कर दिया। मिट्टू कह रहे कि खेत का मालिक जाग गया है, भागो भागो जल्दी भागो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।